सो वेलकम टू द थर्ड एपिसोड ऑफ देहरादून टू मनाली सीरीज़। और आज हम आए हैं शहर की भीड़ भाड़ से दूर एक ऐसी जगह जहां ज़िंदगी सुकून से चलती है। ये है मॉल रोड। यहाँ का रंग बिरंगा बाज़ार, ये चमकती लाइट्स जो सिर्फ आपको मनाली के विंटर कार्निवल पर मिलेगी। और आज इसका लास्ट डे है। यहाँ हर मोड़ पर एक कहानी है, कहीं तस्वीरें बनती हैं तो कहीं यादें। यहाँ के गर्मा गर्म मोमोज, हिमाचली सिद्धू और एक प्याली चाय, यहाँ हर स्वाद एक याद बन जाता है। और यहाँ से सॉफ्टी खाए बिना तो बिल्कुल ना जाए। अगर मनाली आए हो तो मॉल रोड पर एक शाम ज़रूर बिताओ, क्योंकि ये सिर्फ एक रोड नहीं, एक एहसास है।